एक गांव में एक मेहनती किसान रहता था। दिन भर खेतों में काम करते हुए भी कभी हार नहीं मानता था। एक दिन उसने देखा कि एक कबूतर जख्मी होकर उसके खेत में गिर गया है। किसान ने उसका ध्यान से इलाज किया। कुछ दिनों में कबूतर ठीक हो कर आसमान में उड़ने लगा। हर सुबह वो किसान के कंधे पर बैठकर उसका साथ देता। कबूतर को वापस उड़ते देखकर किसान समझ गया कि मेहनत और दया से हर मुश्किल को जीता जा सकता है। दोनों एक दूसरे की हिम्मत बनकर जीने लगे।